तो ये है क्रूशियल का 8 GB का रैम स्टिक जो कि DDR4 स्टोरेज टाइप के साथ आता है और ये 2400 मेगाहर्ट्ज पर रन करता है और बैक साइड में 4 स्क्रू है। तो सबसे पहले आप इसे ओपन कर ले कि स्क्रू के ऊपर एक छोटा सा स्टिकर होता है जो कि अगर फट जाता है या फिर कहीं गुम जाता है तो फिर आपका वारंटी वॉइड भी हो सकता है, तो इस बात का ध्यान आपको रखना पड़ेगा। तो यहाँ पे लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक एक्स्ट्रा रैम स्लॉट देखने को मिलता है जिसमें कि हम अपने रैम को इंस्टॉल करेंगे। तो इस रैम स्लॉट में 45 डिग्री के एंगल में मैच करना है और फिर इसे धीरे से प्रेस कर देना है। इसके बाद एक क्लिक का साउंड आएगा जिससे कि आप समझ जाएंगे आपका रैम सक्सेसफुल इंस्टॉल हो चुका है। कोई दिक्कत आया हो तो फिर से आप इस वीडियो को देख सकते हैं और इन सारे स्टेप के बाद लैपटॉप के बैकलाइट को भी तो लगाना जरूरी है।